आजकू अनेक वर्ष हेलाणी प्रधानमंत्री सड़क योजना आरंभ होईछि सत, किंतु आज मध्य ग्रामांचल लोक माने रास्ता पाई नाई नथिबार असुविधार सम्मुखीन हेउछंती। एई देखंतु नारायण बेहरा आमर यही माटी रास्ता बहुत असुविधा होची। पिला माने स्कूल को जीवा आसवा समय वर्षा दिन रे बहुत असुविधा। साइकेल मोटर तो जीवा कथा छाड़ पादरे भी जाऊनी कादो कुदा होकर खोलिया माटी नदी की गाधे जीवार दुकान बजार जावाक गाड़ी मोटर जावाक सबुआड़ जीवा आसवा गोटे रास्तार जीवा आसवा आमर ये रास्ता बहुत असुविधा। मेन रास्ता को एटा लगी आम ग्राम सभा पल्ली सभा सबू जगार रास्ता सबू अभियोग कलुणु कहीं आज पर्यंत से रास्ता होबाकू ना। कंक्रीट रास्ता नहले साधारण मेटेल रास्ता हेले जीवा आसवा करूँ। राज्यर कोण विकोण सबुआड़े रास्ता दि जाऊँगी। मेन रोड रु किलोमीटर टी हेनी यही रास्ता को आमर देखा जाऊना असुविधा यहाँ कहीं करा सभाषण बेहरा जो कथा मान कहला आमर भाई सब एटा सत। जदि तुम मिछ कह बोले आस तुम सर्वे करके देखिक जीव। फिरिंगिया गोष्ठीन अधिकारी श्रीजुक्त रश्मि रंजन महंत को दिया जाइथिबा नंबर रे फोन करी उक्त समस्यार समाधान करिबा हेबे। पुष्पलता साहू, इंडिया अनहड़ पाई।